हमें हिचकियाँ क्यों लगती हैं, क्या आपने सोचा है? फर्स्ट ऑफ ऑल, मैं हूँ फार्मासिस्ट मदनी फ़िदा और आप देख रहे हैं अलमदीना मेडिकेशन। दोस्तों, जब भी हमारे पेट का निचला हिस्सा जो डायफ्राम है वो अचानक से कॉन्स्ट्रिक्शन करता है यानी सिकुड़ता है, इस सूरत के अंदर हमें हिचकियाँ लगती हैं और ये तेज़ी तेज़ी से सांस लेने की वजह से जो है हिचकियाँ लग जाती हैं। दूसरा रीज़न ये है कि जब भी हम कोई स्पाइसी खुराक खाते हैं, तेज़ मिर्चों वाली या फिर ऑयली खुराक का इस्तेमाल करते हैं, तब भी हमें हिचकियाँ लगती हैं। तीसरी रीज़न ये है, जब भी हमें एक्साइटमेंट होती है उस सूरत के अंदर भी हिचकियाँ लग जाती हैं। अब इसकी ट्रीटमेंट क्या है? इसकी ट्रीटमेंट के अंदर ये है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करना होता है और दूसरा ये है कि आहिस्ता आहिस्ता से गहरी सांस लेनी पड़ती है, जिससे जो है हम हिचकियों को ट्रीट कर सकते हैं। अलमदीना मेडिकेशन को फॉलो कर लें ताकि आप तक पहुँचे ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले।